देखिए हमारे चिन्नू मीनू है, ये हम ऐसे झूला झूलते हैं। ये देखिए क्या बड़े चाव से झूल रहे हैं। ये देखिए ऐसे झूलते हैं। ये देखिए ये खाने के लिए आवाज़ कर रहे हैं। इनको मिर्ची खाना बहुत पसंद है। ये देखिए हमारे हाथ की तरफ आ रहे हैं और इसको ये वाली चैन डालें मुंह में तो ये खाते हैं, बढ़िया मज़ा करते हैं। आप लोग भी देखिए इन्हें। ये देखिए इनके खाना भी रखा है नीचे। ये देखिए हर रोज ऐसे झूला झूलते हैं इसी टाइम पे।